एक गोस्ट थ्योरी है कि जब भी आप छींकते हो ना तो आपको पता है उस टाइम क्या होता है? बोला जाता है कि आपकी धड़कनें कुछ सेकंड्स के लिए रुकती है। एक तो ये है, तो साइंटिफिक वे है। हाँ। एक थ्योरी है, कहा यह जाता है कि जस्ट ना आपके आसपास से कोई सोल गई है, आसपास से कोई सोल गई है, वो भी पता है कैसे, लाइक आपके ऊपर से, मैं ऐसे खड़ा हूं तो वो मेरे यहाँ से कोई सोल गई है, तो उस टाइम आप छींकते हो। और मे भी पॉसिबल हो सकता है क्योंकि लोगों को नॉर्मली छींक आती भी नहीं है, तभी लोग कहते हैं गॉड ब्लेस मी। मे बी इसलिए भी कहते